दोस्तों, लाइफ हाई एजुकेशन क्लास में आपका स्वागत है। आज जो मैं कविता लेकर आया हूँ रसिम रथी का तृतीय सर्ग है। राष्ट्र का रामधारी सिंह के द्वारा लिखा गया है। ये नेट JRF के सिलेबस में है। शुरुआत करते हैं। हो गया पूर्व अज्ञातवास, पांडव लौटे वन से साहस, पावक में कनक सदृश तबकर, विरुद्ध लिए कुछ और परखर, नस नस में तेज प्रवाह लिए कुछ और नया उत्साह लिए। सच है विपद जब आती है, कायर को दहलाती है, सुरमा नहीं विचलित होते, क्षण एक नहीं धीरज खोते, विधनों को गले लगाते हैं, कांटों में राह बनाते हैं, मुख से कभी न उप कहते हैं, संकट का चिरण न गहते हैं, जो आ पड़ता सब सहते हैं, उद्योग निरत नित रहते हैं, सोलों का मूल नसाने को, बढ़ खुद विपद पर छाने को, है कौन विधन ऐसा जग में टिक सके आदमी के मंग में, खम ठोक ठेलता है जब नर पर्वत के जाते पांव उखड़, मानो जब जोर लगाता है पत्थर पानी बन जाता है। गुड़ बड़े एक से एक परखड़ हैं छिपे मानों के भीतर, मेहंदी में जैसी लाली हो, वर्तिका बीच उजियाली हो, बत्ती जो नहीं जलाता है रोशनी नहीं वा पाता है। पीसा जाता जब इच्छ दंड, झड़ती रस की धारा अखंड, मेहंदी जब सहती है प्रहार, बनती है ललनाओं का सिंगार, जब फूल पिरोए जाते हैं हम उनको गले लगाते हैं। वसुधा का नेता कौन हुआ, भूखंड विजेता कौन हुआ, आतुलित यश क्रेता कौन हुआ, नवधर्म पड़ेता कौन हुआ, जिसने कभी ना आराम किया, विधनों में रह के नाम किया। जब विधन सामने आते हैं सोते से हमें जगाते हैं, मन को मरोड़ते हैं पल पल, तन को झकोड़ते हैं पल पल, सतपथ की ओर लगाकर ही जाते हैं हमें जगाकर ही। वटका और वन एक नहीं, आराम और रण एक नहीं, वर्षा आधड़ आटप अखंड, नड़ता के हैं साधन प्रचंड। वन में परसून तो खिलते हैं, बागों में साल न मिलते हैं, ककड़िया जिनकी सेज सुघर, छाया देता केवल अंबर, विपदाए दूध पिलाती हैं, लोड़ी आधी आधिया सुनाती हैं, जो लाछा गिरे में जलते हैं वही सुरमा निकलते हैं। बढ़कर मुसीबतों पर छा जा मेरे किशोर मेरे ताजा, जीवन का रस छन जाने दे, को पत्थर बन जाने दे, तू स्वयं तेज भयकारी है, बरसों तक वन में घूम घूम कर, बाधा विघ्नों को चुम चुम कर, सा धूप धाम पानी पत्थर पांडव आए कुछ और निखर, सौभाग्य न सब दिन सोता है, देखें आगे क्या होता है। मैत्री की राह बताने को, सबको सुमार्ग पर लाने को, दुर्योधन को समझाने को, भीषण विध्वंस बचाने को, भगवानपुर हस्तिनापुर आए, पांडव का संदेशा लाए। दो न्याय अगर तो बाधा दो, पर इसमें भी यदि बाधा हो तो दे दो, केवल 5 ग्राम रखो, अपनी धरती तमाम हम वहीं खुशी से खाएंगे, परिजन पर अस न उठाएंगे। दुर्योधन वह भी दे न सका, आशीष समाज की न ले सका, उल्टे हरि को बांधने चला, जो था आसाद साधने चला। जब नाश मनुष्य पर छाता है, पहले बुद्धि मर जाता है। हरि ने भीषण हुंकार किया, अपना स्वरूप विस्तार किया, डगमग डगमग दिग्गज डोले, भगवान कुपित होकर बोले, जंजीर बढ़ाकर साध मुझे, हाँ हाँ दुर्योधन बाध मुझे। या देख गगन मुझ में लय है, या देख पवन मुझ में लय है, मुझ में विलीन झंकार सकल है, मुझ में लय है संसार सकल है, अमृत फूलता है मुझ में, सहार झूलता है मुझ में, उदयचल मेरा दीप्त भाल, भूमंडल बच स्थल विशाल, भुज बरिंद बंद को घेरे हैं, मैनाक मेरू पग मेरे हैं, दीप्ते जो या ग्रह नक्षत्र निकल, सब हैं मेरे मुख के अंदर। दीर्घ हो तो दृश्य अकांड देख, मुझ में सारा ब्रह्मांड देख, चर अचर जीव जग क्षर अक्षर, नश्वर मनुष्य सुरजात अमर, सतकोट सूर सतकोट चंद्र, सतकोट सरित सर सिंधु मद्र, सतकोट ब्रह्म विष्णु ब्रह्मा महेश, सतकोट विष्णु जलपद धनेश, सतकोट रुद्र सतकोट काल, सतकोट दंडर लोकपाल, जंजीर बढ़ाकर साध इन्हें, हाँ हाँ दुर्योधन बाध इन्हें। भूलोक अतल पाताल देख, गत और अनागत काल देख, या देख जगत का आदि सृजन, या देख महाभारत का रण, मृतकों से पटी हुई भू है, पहचान कहाँ इसमें तू है। अंबर में कुंतल जाल देख, पद के नीचे पाताल देख, मुट्ठी में तीनों काल देख, मेरा स्वरूप बेकरार देख, सब जन्म मुझी से पाते हैं, फिर लौट मुझी में आते हैं। जी हाँ से करती ज्वाल सघन, सांसों में पाता जन्म पवन पड़ जाती, मेरी दृष्टि जिधर हंसने लगती सृष्टि उधर, मैं जब ही मुदता हूँ लोचन, छा जाता है चारों ओर बदन, बांधने मुझे तो आया है, जंजीर बड़ी क्या लाया है, यद मुझे बांधना चाहे मन, पहले तो बांध अनंत गगन, सोने को साध न सकता है, वह मुझे बांध कब सकता है। हित वचन नहीं तूने माना, हित वचन नहीं तूने माना, मैत्री का मूल न पहचाना, तो ले मैं भी अब जाता हूँ, अंतिम संकल्प सुनाता हूँ, याचना नहीं अब रण होगा, जीवन जय या की मरण होगा। टकराएंगे नक्षत्र निकर, बरसेगी भू पर वह परखर,
फट शेषनाग का डोलेगा, विकराल काल मुंह खोलेगा। दुर्योधन रण ऐसा होगा फिर कभी नहीं जैसा होगा। भाई भाई पर टूटेंगे, विष बाढ़ बूंद से छूटेंगे। वायस सिंगार सुख लूटेंगे, सौभाग मनुज के फूटेंगे। आखिर तू भूसाई होगा, हिंसा का परदाई होगा। थी सभा सब लोग डरे, चुप थे या थे बेहोश पड़े। केवल दो नर नाग आते थे, धृतराष्ट्र विदुर सुख पाते थे। कर जोड़ खड़े प्रमुद इत निर्भय, दोनों पुकारते थे जय जय। भगवान सभा को छोड़ चले, करके रण गर्जन घोड़ चले। सामने कर सकुचाया सा, आ मिला चकित भरमाया था। हर बड़े प्रेम से कर घर कर ले चले उसे अपने रथ पर। रथ चढ़ा परस्पर बात चली, समदम की टेढ़ी घात चली। शीतल को हर ने कहा हाय, अब शेष नहीं कोई उपाय। हो विवश हमें धन धरना है, क्षत्रिय समूह को मरना है। मैं किरना कुछ कहा नहीं, विष व्यंग कहाँ तक सहा नहीं। पर दुर्योधन मतवाला है, कुछ नहीं समझने वाला है। चाहिए उसे बस रण केवल, साड़ी धरती की मरड़ केवल। हे वीर तुम्ही बोलो आकाम, क्या वस्तु बड़ी थी 5 ग्राम। वह भी कौरों को भारी है, मत गई मुड़ की मारी है। दुर्योधन को बोधू कैसे, इस रण को अवरोधू कैसे। सोचो क्या देश विकट होगा, रण में जब काल प्रगट होगा। बाहर शोषित की तप्त धार, भीतर विधवाओं की पुकार। निरसन विषण चिल्लाएंगे, बच्चे अनाथ चिल्लाएंगे। चिंता है मैं क्या और करूं, शांति को छिपा किस ओट धरूं। सब राह बंद मेरे जाने, हाँ एक बात यह तू माने। तू शांति नहीं जल सकती है, सम्रांग अभी टल सकती है। पा तुझे तुझे धन है दुर्योधन, तू एकमात्र उसका जीवन। तेरे बल की है आस उसे, तुझ में जय का विश्वास उसे। तू संग न उसका छोड़ेगा, वह क्यों रण से मोड़ेगा। क्या अघटनीय घटना कराल, तू पिरथा कुछ का प्रथम लाल। बनसूत अनादर सहता है, कौरव के दल में रहता है। सरचाप उठाए 8 प्रहर, पांडव से लड़ने को तत्पर। माँ का स्नेह पाया न कभी, सामने सत आया न कभी। किस्मत के फेड़े में पड़कर पा प्रेम बसा दुश्मन के घर में। निज बंधु मानता है पर को, कहता है सत्य सरोवर को सहोदर को। पर कौन दोष इसमें तेरा, अब कहाँ मान इतना मेरा। चल होकर संग अभी तेरे है जहाँ 5 भ्राता तेरे। बिछड़े भाई मिल जाएंगे, हम मिलकर मोद मनाएंगे। कुंती का तू ही है तनय जेठ, बल बुद्धि शील में परम श्रेष्ठ। मस्तक पर मुकुट धरेंगे हम, तेरा अभिषेक करेंगे हम। आरती समुद्र उतारेगी, सब मिलकर पाँव उतार पखारेंगी। पाद तिरार भिन्न पहनाएगा, धर्म दीप चवड़ डुलाएगा। पहरे व पार्थ परवर होंगे, सहदेव नकुल अनुचर होंगे। भोजन उत्तरा बनाएगी, पंचाली पान खिलाएगी। आह क्या दृश्य सुभग होगा, आनंद चमकृत जग होगा। सब लोग तुझे पहचानेंगे, असली स्वरूप में जानेंगे। खोई मण को जब पाएंगी, कुंती फूले न समाएंगी। रानायस रुक जाएगा, कुलराज स्वयं झुक जाएगा। संसार बड़े सुख में होगा, कोई न कहीं दुख में होगा। सब गीत खुशी से गाएंगे, तेरा सौभाग्य मनाएंगे। कुलराज समर्पण करता हूँ, सम्राट समर्पण करता हूँ। यश मुकुट मान सिंहासन ले, बस एक भीख मुझको दे दे। कौरों को तज रण रोक सके, भूखा हर भाभी सोख सके। सुन सुनकर कर अधीर हुआ, क्षण एक तनिक गंभीर हुआ। फिर कहा बड़ी या माया है जो कुछ आपने बताया है। दिन मन से सुनकर कहीं व्यथा, मैं भोग चुका हूँ गलान व्यथा। जब ध्यान जन्म का भर धरता हूँ, उन्मन या सोचा कैसे करता हूँ। कैसी होगी वह माह का राल, निज तन से जो शिशु को निकाल धाराओं में धर आती हैं अथवा जीवन दफनाती हैं। सेवती मांस 10 तक जिसको पालती, उदर में रख जिसको। जीवन का अंश खिलाती हैं, अंतर का रुधिर पिलाते हैं। आती फिर उसको फेंक कहीं, नागिन होगी वह नार नहीं। हे किस आप चुप ही रहिए, इस पर ना अधिक कुछ भी कहिए। सुनना ना चाहते तनिक श्रवण, जिस माँ ने मेरा किया जनन। वह नहीं नार कुल पाली थी, सरपणी परम विकराली थी। पत्थर समान उसका ही था, सुत से समाज बढ़कर प्रिय था। गोदी में आग लगा करके मेरा कुल वंश छिपा करके। दुश्मन का उसने काम किया, माताओं को बदनाम किया। माँ का पै भी न पिया मैंने, उल्टे अभिशाप लिया मैंने। वह तो यशस्वी बनी रही, सबकी भव मुझ पर तनी रही। कन्या वह रही आपरिता, जो कुछ बीता मुझ पर बीता। मैं जात गोद से हीन दीन, राजाओं के सम्मुख मलिन। जब रोज अनादर पाता था, कह शूद्र पुकारा जाता था। पत्थर की छाती फटी नहीं, कुंती तब भी कटी नहीं। मैं शुद्ध वंश में पलता था, अपमान अनल में जलता था। सब देख रही थी दृश्य प्रथा, माँ की ममता पर हुई वृथा। छिप कर भी तो सुध न ले सकी, छाया अंचल की न दे सकी। 5 तनय फूली फली, दिन रात बड़े सुख में भूली। कुंती गौरव में चूड़ रही, मुझ पातित पुत्र से दूर रही। क्या हुआ कि अब अगलाती हैं, किस कारण मुझे बुलाती हैं। क्या 5 पुत्र हो जाने पर, या सुत के धन धाम गंवाने पर। है यह महानाश के छाने पर, अथवा मन के घबराने पर। नारिया
सदैव हो जाती हैं, बिछड़े को गले लगाती हैं। कुंती जिस भय से भरी हुई हैं, तज मुक्त मुझे दूर हट खड़ी रही। वह पापी अभी भी है मुझ में, वह सांप अभी भी है मुझ में। क्या हुआ कि वह डर जाएगा, कुंती को काट न खाएगा। सासा क्या हाल विचित्र हुआ, मैंने कैसे पूर्ण चरित हुआ। कुंती के का क्या चाहता हृदय, मेरा सुख या पांडव की जय। यह अभिनंदन नूतन क्या है, केशो यह परिवर्तन क्या है। मैं हुआ धनुर्धर जब नामी, सब लोग हुए हित के कामी। पर ऐसा भी था एक समय, जब यह समान निष्ठुर निर्दय किंचित न स्नेह दर्शाता था, विष व्यंग सदा बरसाता था। उस समय सुअंक लगा कर करके अंचल के तले छिपा करके, चुम्बन में कौन मुझे भरकर ताड़ना ताप लेती थी हर। राधा को छोड़ भजू किसको, जननी है उस वही तजू किसको। हे कृष्ण जरा यह भी सुनिए, सच है कि मुझ मन में गुनिए। धूलों में था मैं पड़ा हुआ, किसका स्नेह पर बड़ा हुआ। किसने मुझको सम्मान किया, निरपता ने महिमावान किया। अपमान विकास अवरुद्ध देख, सारे समाज को खुद देख। भीतर जब टूट चुका था मन, आ गया अचानक दुर्योधन। निश्चल पवित्र अनुराग लिए, मेरा समस्त सौभाग्य लिए। कुंती ने केवल जन्म दिया, राधा ने माँ का कर्म किया। पर कहते हैं जिसे असल जीवन देने आया वह दुर्योधन, वह नहीं भिन्न माता से ही है, बढ़कर सोदर भरता से है। राजा रंग से बना करके, यश गान मुकुट पहना करके, बाहों पर मुझे उठा करके, सामने जगत के ला करके, कर्तव्य क्या क्या न किया उसने। मुझको नव जन्म दिया उसने। है ऋषि कड़ का रोम रोम, जानते सत्वा सुर सोम। तन मन धन दुर्योधन का, या जीवन दुर्योधन का। सुरपुर से मैं भी मुख मोड़ूंगा, केशो मैं उसे न छोड़ूंगा। सच है मेरी आस उसे, मुझ पर अट्टू विश्वास उसे। हाँ सच है मेरे ही बल पर, ठाना है उसने महासंग्राम उसने। पर मैं क्या ऐसा पापी हूँगा, दुर्योधन को धोखा दूंगा। रह साथ सदा खेला खाया, सौभाग्य सुवश उसने पाया। जब जब विपत आने को है, घनघोर प्रलय छाने को है, तज उसे भाग्य जाऊंगा, कायर कृतधन कहलाऊंगा। मैं भी कुंती का एक तनय, किसको होगा इसका परत। संसार मुझे धिक्कारेगा, मन में वह यही विचारेगा। फिर गया तुरंत जब राज मिला, यह कड़ बड़ा पापी निकला। मैं ही न सहूंगा विषम डंक, अर्जुन को भी होगा कलंक। सब लोग कहेंगे डर कर ही, अर्जुन ने अद्भुत नीत कही। चल चाल कड़ को फोड़ दिया, संबंध अनोखा जोड़ दिया। कोई न कहीं भी चुकेगा, सारा जग मुझ पर थूकेगा। तब त्यागशील जप यज्ञ दान, मेरे होंगे मिट्टी समान। लोभी लालची कहूँगा किसको क्या मुख दिखलाऊंगा। जो आज आप कह रहे आर्य, कुंती के मुख से कृपाचार सुन वही हुए लज्जित होते हैं। हम क्यों रण को सज्जित होते हैं, मिलता न कर दुर्योधन को। पांडव न कभी जाते वन को, लेकिन नौका तट छोड़ चली, कुछ पता नहीं किस ओर चली। यह बीच नदी की धारा है, सोचता न कुल किनारा है। ले लील भले या धार मुझ में, लौटना नहीं स्वीकार मुझे। धर्मधिराज को जेठ बनूं, भारत में सबसे श्रेष्ठ बनूं। कुल की पोशाक पहन करके, सिर उठा चलूं कुल तन करके। इस झूठ मूठ में रस क्या है, केशो कुछ सुयस क्या है। सिर पर कुलीनता का टीका, भीतर जीवन का रस फीका। अपना नाम जो ले सकते हैं, परिचय ना तेज से दे सकते हैं। ऐसे भी कुछ नर होते हैं, कुल को खाते हो खोते हैं। विक्रमी पुरुष लेकिन सिर पर चलता ना छत्र पुरखों का घर। अपना बल तेज जगाता है, सम्मान जगत से पाता है। सब उसे देख ललचाते हैं, कर विविध यत्न अपनाते हैं। कुल जात नहीं साधन मेरा, पुरुषार्थ एक बस धन मेरा। कुल ने तो मुझको फेंक दिया, मैंने हिम्मत से काम लिया। अब वंश चकित भरमाया है, खुद मुझे खोजने आया है। लेकिन मैं लौट चलूंगा क्या, अपने पर से बिचलूंगा क्या। रण में कुरुपत का विजय बरर, यह पार्थ हाथ कड़का मरेगा। हे कृष्ण यही मत मेरी, तीसरी नहीं गत मेरी। मैत्री की बड़ी सुखद छाया, शीतल हो जाती है काया। धिक्कार योग होगा वह नर, जो पाकर भी ऐसा तरवर हो। अलग खड़ा कटवाता है, खुद आप नहीं कट जाता है। जिस नर की बाह गही मैंने, जिसकी तरु की छाह गही मैंने, उस पर ना वार चलने दूंगा। कैसे कुंठार चलने दूंगा, जीते जी उसे बचाऊंगा या आप स्वयं कट जाऊंगा। मित्रता बड़ा अनमोल रतन, कब इसे तोड़ सकता है धन। धरती की तो है क्या विशाल, आ जाए अगर बैकुंठ हाथ, उसको भी निछावर कर दूंगा। कुरपत के चरणों पर धर दूंगा। सिर लिए स्कंद पर चलता हूँ, उस दिन के लिए मचलता हूँ। यह चले बड़ज दुर्योधन पर, ले लूँ बढ़कर अपने ऊपर। कटवा दूँ उसके लिए गला, चाहिए मुझे क्या और भला। सम्राट बनेंगे धर्मराज,
सम्राट बनेंगे धर्मराज यह पाएगा कुरराज ताज। लड़ना भर मेरा काम रहा, दुर्योधन का संग्राम रहा। मुझको न कहीं कुछ पाना है, केवल ऋण मात्र चुकाना है। कुरराज चाहता है मैं कब हूँ, सम्राट चाहता मैं कब हूँ, क्या नहीं आपने भी जाना। मुझको न आज तक पहचाना, जीवन का मूल समझता हूँ, धन को मैं धूल समझता हूँ। धनराश जोगना लक्ष्य नहीं, धनराश भोगना लक्ष्य नहीं, साम्राज्य भोगना लक्ष्य नहीं। भुजबल से कर संसार विजय, आगणित समृद्धियों का संचय। हे दिया मित्र दुर्योधन को, तृष्णा छू भी न सकी मन को। बहबो विलास की चाह नहीं, अपनी कोई परवाह नहीं, बस यही चाहता हूँ केवल। दान की देव सरिता निर्मल, करतल से झड़ती रहे सदा, निर्धन को भरती रहे सदा। तुच्छ है राज क्या है केशो, पाता क्या नरकर प्राप्त विभव। चिंता प्रभुत अत्यल्प हास, कुछ चाक चिक कुछ क्षण विलास। पर वह भी यही गंवाना है, कुछ साथ नहीं ले जाना है। मुझसे मनुष्य जो होते हैं कंचन का भार न ढोते हैं। पाते हैं धन बिखराने को, लाते हैं रतन लुटाने को। जग से न कभी कुछ लेते हैं, दान ही हृदय का देते हैं। प्रसादों के कनकाब शिखर, होते हैं कबूतरों के ही घर। महलों में गरुड़ न होता है, कंचन पर कभी न सोता है। बसता वही कहीं पहाड़ों में, सैलों की फटी दरारों में। होकर समृद्ध सुख के अधीन, मानो होता है नित्य तपस्यार। सत्ता किरीट मणिमय आसन, करते मनुष्य का तेज हरण। नर विभव हेतु ललचाता है, पर वही मनुज को खाता है। चांदनी फूल छाया में पल, नर भले बने सुमुधर कोमल। पर अमृत कलेश का पिए बिना, आतप अधर में जिए बिना, वह पुरुष नहीं कहला सकता है, विधनों को नहीं हिला सकता है। उड़ते जो भवक्ताओं में, पीते जो वार पर्वताओं में। सारा आकाश आयन जिनका, विप्सधर भुजंग भोजन जिनका। वो ही फन बंद छुड़ाते हैं, धरती का हृदय जुड़ाते हैं। मैं गरुड़ कृष्ण मैं पक्षराज, सिर पर ना चाहिए मुझे ताज। दुर्योधन पर है विपद घोर, सकता ना किसी विद उसे छोड़। रण खेत पाटना है मुझको, पास काटना है मुझको। संग्राम सिंधु लहराता है, सामने प्रलय गहराता है। राह राह कर भुजा फरकती है, बिजली सी नसी करकती है। चाहता तुरंत मैं कूद पड़ूं, जीतू की समर में डूब मरूं। अब देर नहीं कीजिए के सो, अवसर नहीं कीजिए के सो। धनु की डोरी तनक जाने दे, संग्राम तुरंत ठंड जाने दे। तांडवी तेज लहराएगा, संसार ज्योत कुछ पाएगा। पर एक विनय है मधुसूदन, मेरी यह जन्म कथा गोपन। मत कभी युधिष्ठिर से कहिए, जैसे हो इसे दबाए रहिए। वो इसे जान यदि पाएंगे, सिंहासन को ठुकराएंगे। साम्राज्य न कभी स्वयं लेंगे, सारी संपद मुझे देंगे। मैं भी न उसे रख पाऊंगा, दुर्योधन को दे जाऊंगा। पांडव वंचित रह जाएंगे, दुख से न छूट पाएंगे। अच्छा अब चला परम आर, हो सिद्ध समर के शीर्षकार। रण में ही अब दर्शन होगा, सर से चरण स्पर्श होगा। जब हो दिनेश नभ में बेहरे, भूतल में दीप प्रकाश भरे। रथ से राघे उतर आया, हर के मन में विस्मय छाया। बोले कि वीर सतबाड़ धन, तुझसा ना मित्र कोई अन्यन। तू कुरपत का नहीं पराड़, नरता का है भूसर महान। यहीं पर एक कविता खत्म होता है, तृतीय सर्ग। आगे कविता चतुर्थ सर्ग आने आएगा, उसको शुरुआत करेंगे फिर।